मॉर्निंग स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको पता ही है कि जेई मेंस का फरवरी अटेम्प्ट हो चुका है और आजकल में रिजल्ट भी आने की उम्मीद है, ठीक है। तो हम लोग कुछ बात डिस्कस कर लें रिलेटेड टू वट एवर यू हैव डन इन योर फरवरी अटेम्प्ट एंड द स्ट्रेटजी दैट यू शुड कीप व्हाइल अपेयरिंग इन द मार्च अटेम्प्ट, ठीक है ना। उसको समझने से पहले हम एक बात डिस्कस करना चाहते हैं, that is related to the performance, the things what you have done in the February attempt, and related to that, what will be your expectation according to your performance. जैसे कि मैं एक chart discuss, chart आपके सामने display हो रखा है, it is actually giving you the information related to the score you are getting out of the total marks, the percentile you are getting, and the rank you are getting, and in addition to that, the expectation you are having according to your performance, ठीक है ना। आप देख सकते हैं इस चार्ट में मैंने बताया है कि अगर आपने लगभग 80 मार्क्स के करीब स्कोर करे हैं तो the percentile you will be having will be approximately 90, and the rank that you will be having is 1 lakh, ठीक है ना। और इसका मतलब ये है कि that in this particular situation you are not going to get any NITs over there, but in this case you are eligible for the JEE advanced paper which will be held on June or July, theek hai na. In addition to this, agar aap 100 se 110 marks tak ka paper karke aaye hain to ye ek rough sketch hai, aap keh sakte hain ki rough idea hai ki yahan par हम ये ऑब्जर्व कर रहे हैं कि परसेंटाइल दैट यू विल बी हैविंग आफ्टर स्कोरिंग 100 टू 110 मार्क्स विल बी अप्रोक्सीमेटली 96, एंड इन दैट केस द रैंक दैट यू विल बी गेटिंग इज 35,000. फाइन, इन दिस कंडीशन यू विल बी गेटिंग द लोअर एनआईटीज, बिकॉज अप्रोक्सीमेटली हम ये मान के चलते हैं कि 35,000 to 40,000 के करीब सीट्स हैं और इस कंडीशन में आपको जो है लोअर एनआईटी मिलने वाला है, ठीक है ना। If you are scoring between 110 to 120 marks, the percentile score will be around 97, and the marks that you will be getting is, and the rank that you will be getting is 25,000. In that case, you might get the mid or lower NIT in this particular situation. If you are scoring 120 to 145 marks, the percentile that you will be getting is 98, and 20,000. Yes, sab ek rough. On the basis of the analysis of the previous years results ke basis par hum logon ne ye analysis derive kiya hai, to approximately 20,000 ke kareeb rank jo hai aapke aane ki umeed hoti hai if you are having the percentile score of 98, theek hai na. In this case you will definitely be not getting the top NITs, but you may get some core branch in some other NITs, theek hai. And if you are scoring the marks between 145 to 116, the percentile that you will be getting is 98.5, approximately 98 to 99 ke beech mein hai, kehne ka matlab. And the rank will be 15,000. And in this condition, you will be getting the top NITs, theek hai na? In this case, there is no surety of the branch what you will be getting. But you may get a top NIT compromising the branch at this situation. ठीक है ना। अगर आप 160 से 180 मार्क्स तक स्कोर करे हैं तो जो परसेंटाइल स्कोर आपका होगा दैट विल बी अप्रोक्सीमेटली 99, एंड द रैंक दैट यू विल बी स्कोर इन द दिस कंडीशन इज 10,000. यू विल बी गेटिंग ऑल द ब्रांचेस इन द गुड एनआईटीज, एंड लास्टली इफ यू हैव स्कोर 180 टू 210 मार्क्स और 215 मार्क्स, द परसेंटाइल दैट यू विल बी हैविंग इज ग्रेटर देन 99 परसेंटाइल, and you will be in the position to acquire every branch in the top NITs, be it CS or electronics and communication, or you may get any other branch of your choice, theek hai na. To kehne ka matlab ye hai ki agar 90 percentile ka score aapka aata hai to iska matlab ye hai ki aap top 1 lakh candidates mein hain, theek hai na. First thing is this, it seems to be good to hear this thing that you are having the percentile score of 90, but actually it is just representing that you are among the top
1 lakh students who have appeared for the exam. ठीक है, definitely आपका जो target है वो एक अच्छे NIT में अच्छी branch लेना है, ठीक है ना। तो हमारा motive ये है कि जिन लोगों का February attempt, जिन लोगों ने दिया है, जिनकी performance इसके हिसाब से आ रही है, I should repeat this thing that this is just a rough idea and depending upon your performance in this, according to this table, you should not panic in this kind of situation. ठीक है, तो in this case, what we will be understanding this thing is that इसके बाद हमारी जो strategy है वो क्या होनी चाहिए, हमारी strategy में क्या क्या चीजें आती हैं अगर हम उसे workout करने लगे, तो वो ये है कि अगर जिन students के 210-220 के करीब marks आ रहे हैं, they should give the March paper, जो March attempt है, ठीक है ना, उसको इस तरीके से दे that will be the last attempt of JEE mains, ठीक है, and they should try to increase 30 to 40 marks over there, fine. If they are able to increase the 30 to 40 marks over there, then they should skip the April and the May attempt and they should directly start preparing for JEE Advanced. That's my personal opinion that they should follow. And even if the student have scored more than 240 or 250 marks, ठीक है ना, उन students की भी ये strategy रहनी चाहिए कि वो just JEE mains के पहले 3-4 दिन पहले अपने को इस तरह से prepare करें कि that जो March का attempt है JEE mains का, that should be taken as the last attempt and they should skip the other two attempts so that they can prepare clearly for the JEE Advanced. JEE Advanced की तैयारी के लिए उन्हें अभी लग जाना चाहिए, ठीक है ना, after the analysis which I told you. But जो students हम बात करने जा रहे हैं, mainly उन students के बारे में जिनकी जो performance है हम ये देखें कि वो किस तरीके से आ रही है, इट इज कमिंग इन सच अ वे दैट इट इज बिटवीन 90 to 98 percentile के करीब आ रही है, ठीक है ना। अगर ऐसे स्टूडेंट्स मेरा वीडियो देख रहे हैं सो दे शुड लिसन दिस थिंग वेरी केयरफुली कि जब आप लोगों ने फेब का अटेम्प्ट दिया था, यू शुड हैव अ क्लियर पिक्चर ऑफ दिस थिंग दैट व्हाट आर योर स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स, ऐसे कौन कौन से टॉपिक्स थे जिन्हें आपने अटेम्प्ट नहीं करा, कौन से ऐसे क्वेश्चंस थे जो आपके अनअटेम्प्टेड थे, और तीसरा वो कैटेगरी जो क्वेश्चंस आपके गलत हो गए, आपको आता था, ठीक है ना। माय वीडियो लेक्चर इज मेनली फोकसिंग ऑन दो स्टूडेंट्स और हु आर स्कोरिंग द परसेंटाइल स्कोर बिटवीन 90 to 98 percentile, ठीक है ना। आप लोग जब इस जो फरवरी के अटेम्प्ट में आपने या बाकी और पेपर्स भी आपने अटेम्प्ट करे होंगे, तो आप उसमें तीन तरीके की कैटेगरीज बना सकते हैं। एक तो वो चैप्टर्स वो क्वेश्चंस जिसमें आप डेफिनेटली श्योर हैं कि आप उसमें स्कोर करने ही वाले हैं, ठीक है ना, और दूसरा वो कि वो क्वेश्चंस जो आप अनअटेम्प्टेड थे, जो आपने करे ही नहीं, इन मोस्ट ऑफ द पेपर्स of the other attempts, you are not able to do the question from those chapters. और कुछ ऐसे questions रहे होंगे जो जिनके answers आपके गलत आए. Of course, जो chapter आप कर रहे हैं, जो आपके अच्छे से prepared हैं, उनको तो आपको पकड़ के रखना ही है, ठीक है ना। In addition to that, जो आपके chapter आपने answers गलत करे हैं, जिनके answers आपके wrong हुए हैं, ठीक है ना, definitely आपने उन chapter को पढ़ा था, but due to some reasons you are ending up with the wrong answers in those questions, theek hai na. To us tarike ke questions ke liye aapko un chapters ko dobara se ek bari in depth analysis karna chahiye, theek hai na, kyunki wo chapter aapne padhe hue hain, aapko aate bhi hain, but due to some loopholes in those chapters you were not able to attempt those questions at that particular time, ठीक है ना। जो चैप्टर्स करे नहीं है, जो अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस है, जो आपने पार्ट करा ही नहीं हुआ है, ठीक है, वो डिपेंड करता है कि आपने कौन से चैप्टर को लीव करा है। एट दिस स्टेज एज फार एज द केमिस्ट्री पार्ट इज कंसर्न, मैं अगर बात बोलूं तो
चांसेस ये हैं कि आपने ट्वेल्थ के चैप्टर्स को अच्छे से किया होगा, ठीक है ना। और अब इतना टाइम नहीं है कि आप इलेवेंथ के किसी बचे हुए चैप्टर पे ज्यादा फोकस कर सको, आप ट्वेल्थ के जो लास्ट के चैप्टर्स हैं, जैसे कि बायोमोलिक्यूल्स हो गया, जैसे कि केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ हो गया, पॉलीमर्स हो गया, उन चैप्टर्स को इस समय की स्टेज में करके आप डेफिनेटली 2-3-4 क्वेश्चंस का स्कोप और बढ़ा सकते हैं और डेफिनेटली दैट विल हेल्प यू। रादर देन गोइंग फॉर एनी चैप्टर ऑफ क्लास 11th, आप इस समय अगर आपने कोई क्लास 12th का टॉपिक छोड़ा हुआ है तो उसे कवर अप कर लें, ठीक है, क्योंकि मोस्ट ऑफ यू आर इन क्लास 12th और इवन इफ यू आर इन 12th पास यू हैव गिवन द बोर्ड एग्जाम्स, ठीक है, तो आप उन चैप्टर्स को ज्यादा फोकस कर लें जो कि आपके बोर्ड के एग्जाम में आए थे, ठीक है ना। जो लास्ट के चैप्टर्स होते हैं, अगर हम बात करें फिजिक्स में भी, तो कुछ ऐसे चैप्टर्स होते हैं जैसे कि लास्ट में मॉडर्न फिजिक्स, सेमीकंडक्टर्स वगैरह, उन पे आप ज्यादा फोकस करेंगे तो आई थिंक इस टाइम पे रादर देन डूइंग एनी फ्रेश चैप्टर और कोई एक चैप्टर जो आपने बिल्कुल अटेम्प्ट नहीं करा है उसको करेंगे तो मेरे ख्याल से वो ज्यादा बेनिफिशियल नहीं रहेगा एज कम्पेयर टू इफ यू अटेम्प्ट सम चैप्टर्स ऑफ क्लास 12th लास्ट टॉपिक्स, ठीक है ना। इज दैट थिंग क्लियर? सो दिस इज द स्ट्रैटेजी दैट यू शुड कीप इन माइंड। फाइन, और 2-3 बातें और, कभी कभी क्या होता है कि हम किसी किसी क्वेश्चन के साथ समटाइम्स वी हैव एन ईगो प्रॉब्लम कि हमने कंसेप्ट पढ़ा हुआ है तो ये क्वेश्चन क्यों नहीं हो रहा। वी हैव अ प्री डिटरमाइंड माइंडसेट दैट आई शुड अटेम्प्ट दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन और ये क्वेश्चन में से हो ही जाना चाहिए। ड्यू टू दिस मेनी स्टूडेंट्स वेस्ट लॉट ऑफ टाइम ड्यूरिंग द एग्जाम, ठीक है ना। किसी भी क्वेश्चन को लेकर इमोशनल होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। किसी भी चैप्टर को लेकर एक प्री डिटरमाइंड माइंडसेट होना जरूरी नहीं है, ठीक है। यू शुड नॉट हैव दैट थिंग, यू शुड हैव अ वेरी प्रैक्टिकल अप्रोच इन योर एग्जाम्स। ऐसा हो सकता है कोई चैप्टर आपने बहुत अच्छे से ना पढ़ा हुआ हो, उसका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आया है, और आपने जो चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ा है उसका क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड, ट्रिकी, और कुछ ऐसा हो सकता है कि उसमें कुछ ज्यादा इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड हो जो कि आपको ना पता हो, ठीक है। तो यू शुड नॉट हैव अ प्री डिटरमाइंड माइंडसेट फॉर एनी पर्टिकुलर क्वेश्चन, ठीक है। अटेम्प्ट द पेपर एज पर इट्स मेरिट, ठीक है ना। तो जैसा पेपर आया है थोड़ी हमें वैसी ही स्ट्रेटजी एट द टाइम ऑफ एग्जाम अडॉप्ट करनी चाहिए, रादर देन हैविंग द प्री कंसीव्ड नोशन दैट कि हम अपने दिमाग से सोच के जाएं कि मैं ऐसे करूंगा और ऐसे करूंगा और ऐसे करूंगा। इज दैट थिंग क्लियर? तो बात यह है कि ओवरऑल जो हमारी तैयारी है, ठीक है ना, हमें मार्च के पेपर को बहुत ही सीरियसली देना चाहिए, ठीक है ना, और जिससे कि हमारा स्कोर जो है मार्च के पेपर तक फ्रीज हो जाए, ठीक है ना, एंड हम लोग अपने आप को इस पोजीशन पे लेकर आए गए कि नाउ वी आर इन नो रिस्क जोन, ठीक है ना। सो ट्राई टू गो एज पर दैट स्ट्रैटेजी विच आई एम टेलिंग यू। दे होप दिस विल डेफिनेटली help you in your preparation. All the best for your March attempt. Thanks a lot.